पुनि व्रणवऊ प्रतुराज समाना, पर अगे सुनहि सहस दस काना। बहुरी साक्र सम विनवऊ तेहि, संतत सुरानिक हितु जेहि। उनको राजा पृथ्वी, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए ये 10,000 कान मांगे थे, के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो इस 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको पूरा मंदरानी की और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरानिक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। वचन ब्रज जय सदा प्यारा, सहस नयन पर दो से निहारा। जिनकी कठोर वचन रूपी ब्रज सदा प्यारा लगता है, और जो प्यार 1000 आँखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। दोहा। उदासीन अरिमित हित, सुनत जरई कलरीत। जान पान जुग जोर जन, बिनत करई सप्रीत। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह सत जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिश की निरोहा, तिन निज होर ने लाहूं बोरा। बायस पल आई अति अनुरागा, होए निराम से कबहूँ के कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु ये क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंदौ संत असजन चरुणा, दुख प्रदे उबे बीचु कछु बरुणा। बिचरो तो एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक के दो के दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत जो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं, और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछड़ना मरने के समान दुखदायी होता है, और संतों का मिलना भी। उपजई एक संग जग माई, जलज जोक जिमि गुण बिल गाई। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जल दिया गाधु। दोनों संत और असंत जग में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जो की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जो शरीर का स्पर्श आते ही रग चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला, असाधु मदिरा के भोग भोग प्रसाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अज्ञात समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों ही उत्पत्ति बताई गई हैं। भले आने वाले नज नज कर तोते, लहत सुजच अबिलो के विभूति। सुधा सुधा कर सुरसी साधु, गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जय भावनी किते सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विषय अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो गाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाई पेल है लय निशा चैनी,
सुधा जहारई अमृता गरल सरालई मीच। भला भला ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए कर रहता है। अमृत की सहारना अमर करने में होती और विष की मारने में। खले अगुण साधु गुण गाहा उबे अपार अबिगाहा। ते कछु गुण दोष बखाने संग त्याग ने बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की, साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाएं समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले पहुँच जब विधि उपजाए गण गुण दोष वेद मिलेगा। कहीं वेद इतिहास पुराना विधि पंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राती साधु असाधु सुजाते को जाती। दानव देव ऊंचे अरु नीचो हमें सुजीवन माहू में चो। माया ब्रह्मा जीव जगदीशा लक्ष्य अलक्ष्य हमके अवनीसा। काशी मगेश्वर सरि कर्माणा मरु मारव मई देवी गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात साधु असाधु सुजाति को जाति दानव देवता ऊंच नीच अमृत विषय वे सुजीवन सुंदर जीवन मृत्यु माया ब्रह्मा जीव ईश्वर संपत्ति दरिद्रता रंक राजा काशी मगध विड़ा कर्म नासा मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई स्वर्ग नरक अनुराग वैराग ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया गया है। जड़ चेतन गुण दोष में विश्व कीन करतार संत हंस गुण जय पे परिहरिवार विकार। वेदांता ने ही जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देहि विधाता तब तज दोष गुण ही मनुराता। काले स्वभाव कर्म वरियाई भले प्रकृति बस चूके बलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का साफ विवेक देते हैं तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरूप होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारे हरि जन जी मिले ही तले दुख दोष विमले जसुदेई। खलहु करई भले पाए सुसंगो मिटहि ने मले ने सुबाहो अभंगो। भगवान के भक्त जैसे हो उस चोक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को दूर मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लकी सुबेश जग वंचक जेहू वेश प्रताप पूजहि तेहू। उगरई अंत न होए निभाऊं काल ने मिज में रावण राऊं। जो भेषधारी ठग हैं उन्हें भी अच्छा साधु सा भेष बनाए, देखकर भेष के प्रताप से
जगत पूछता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निपटा। जैसे काल ने भी रावण और राहु का हाल हुआ। कियहु कुबेश साधु सनुमानो, जिम जग जाम बंत हनुमानो। हानि कुसंग सुसंगति लाहू, लोकहु भेद विदित सब काऊ। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है। जैसे जगत में जागवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, खिंचहि मिलहि नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमरहि राम देहि गनिगारी। धू कुसंगति कार्य होई, पवन के संगम से भू कासा पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग में कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असाधु के घर में तोता मैना गिन गिना कर गालियाँ देते हैं। धूम को सगति कार के होई, लिखे पुराण मंजुमस सोई। सोई जले अनल अनल संगाता, होए जलद जग जीवन गाता। कुसंग के कारण धुआं काले काले कहलाता है। वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह से ईसर जल पवन पटे, पाए को जोग सुजो। ओय को वस्तु जगो, लखई लोग चिषण लोग। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष भी इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाक दूं, नाम वेद विधि की। शशि शोधक पोषक समुझे, जग जस अप जस दीन। महीने के दोनों पगाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु वेदांत ने इनके नाम भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को घटाने वाला समझकर जगत ने एक को और दूसरे को अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जद, सकल राम में यान। बंदौ सबके पद कमल, सदा जोरे जुग पान। जगत में जिनके जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम में जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग गग, प्रेत पितर गंधर्व। बंदौ किन्नर रज निचर, कृपा करो अवसर। देवता दैत्य मनुष्य राम नाम नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जात जीव जल थल नववासी। सिए राम ये सब जग जानी, करहूँ प्रणाम जोर जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के देव, अंडर, उद्भव, जरायु, जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सबसे भरे हुए सारे जगत को श्री सीताराम जानकर मैं दोनों को हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर किंकर मोह, सब मिल करऊँ चाड़ी चल छो। निज बोले वाले वरों से मोहि नाही,
तात विनय करहूँ सब उपाय। मुझको अपना दास समझ जानकर कृपा की। खान आप सब लोग मिलकर चल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपनी बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करण चाहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चरत अवगाहा। सोज नहीं कहो अंग पाओ, मन मत रंग मनोरथ राओ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी और श्री राम जी का चरित्र अच्छा है, इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात एक लेस मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा हैं। मति अति नीच ऊंची ऊंची रुचि आची, चाहे हमें जग जो रहे न छाची। चमहे सज्जन मोर निड़ाई, सुन है बाल वचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीचे है और चाहे बड़ी ऊंची है, चाहे तो अमृत पानी की है, पर जगत में जुड़ती चाहत भी नहीं। सज्जन मेरी लड़ाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बच्चों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक के तो तरिवाता, सुनहि मुदते मन पे तुअरु माता। हंसय हनहि क्रूर कुटिल कुविचारी, जे पर दूषण भूषण भारी धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरे के दोषों को भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही पराये लगते हैं और असिंग निज कवत के लाग नीका, सरस हो अतबात पीका। जे पर वनत सुनत हर छाई, देवर पुरुष बहुत जग माई। रसीली हो या अत्यंत फीकी अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों के रचनाओं को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जगे बहु नर सर सम भाई, जिन जे बाढ़ बढ़ई जल पाई। सज्जन सकत सिंधु सब कोई, देख पूरे बेदु बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपने ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। बाग जोड़ अभिलाष बढ़ करऊँ एक विश्वा, पे हई सुख सुनि सुजन सब कल गरई उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होए हिति मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हंसई बकदादुर चंदकाई, हंसई मलिन कल विमलवत काही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयलों को कोई तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगले हंस को मेंढक पवैये को हंसते हैं, और वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्बल वाणी को हंसते हैं। कबत रस किने राम पद नेहू, तिनके सुख देहा हास रस केहू। भाषा बनी मोरी मत मोरी, हंस बिजोगे हंस नहीं खोरी। जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद आश्चर्य का दिशा काम देगी। प्रथम जो ये भाषा
भाषा की रचना है दूसरे मेरी, बुद्धि भोली है इससे ये हंसने योग्य है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीति ने समुझे अनीकी, जिन्हीं कथा सुने लागय फीके। हरि भरे पद रति मतिन कुतरी के, तिन कहूँ मधुर कथा रघुवर की। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है, और जिनकी बुद्धि को तर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हीं श्री रघुनाथ जी यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूसत जी जानी, सुने है सुजन सराहे सुवानी। कबिन होए नहीं बचन प्रवीणो, सकल कला सब विद्याहीनो। सज्जन गण इस कथा को अपने जीने में श्री राम जी भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैंने तो कवि हूँ न वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। जय बोलो रामचंद्र भगवान की जय, जय बोलो बालाजी महाराज की जय, जय बोलो निरंकार भगवान की जय, जय बोलो सत्य सनातन धर्म की जय, जय बोलो सती माता की जय, जय बोलो गुरु महाराज की जय, जय बोलो प्रीत महाराज की जय, जय बोलो बस्ती माता की जय, जय जय श्री राधे श्याम। सीताराम में सीताराम सीताराम कहिए, जाहे वेद राखे राम आहे वेद रहिए। राम राम सीताराम सीताराम कहिए, आहे वेद राखे राम आहे वेद रहिए। आहे वेद राखे राम आहे वेद रहिए।